हाय गाइस, वेलकम टू पार्ट 3 व्हाट आई बॉट फ्रॉम नायका पिंक फ्राइडे सेल बाय यस और नो। यहाँ पे मेरे पास है एल्फ का लिप लेकर लेकर आई डोंट नो क्या प्रोनाउंसिएशन है इसकी। तो ये इसके एमआरपी की बात करूँ तो ये 400 की थी, लेकिन सेल में मैंने 200 का लिया। ओके, तो इसको अप्लाई करने के लिए सबसे पहले मेरे लिप्स पे जो टेंट लगा है उसको हटा लेंगे अच्छे से। इसका कलर देखने में ना थोड़ा सा मतलब कि काफी ज्यादा लाइट था, तो मुझे लगा पता नहीं अच्छा लगेगा कि नहीं लगेगा, लेकिन जब मैंने इसको अप्लाई किया तो आई मीन वाओ, ये अच्छा लगा। नहीं मतलब सच में अच्छा लगा। और इसकी शेड की बात करूँ तो ये था वाइल्ड रोज, एंड ये आपके लिप्स को शाइन के साथ साथ हाइड्रेट भी रखता है। एंड यस गाइस, यू कैन ऑल्सो ट्राई दिस। ओके, बाय।